एक गांव के किनारे एक वफादार कुत्ता रहता था। वह हर दिन अपने मालिक के घर की रखवाली करता था। पास ही झाड़ियों में एक जहरीला सांप भी रहता था। एक दिन रात के समय सांप घर में घुस आया। वह दूध के बर्तन की ओर बढ़ रहा था। कुत्ते ने उसे देखा और भौंककर मालिक को चेतावनी दी, लेकिन मालिक गहरी नींद में था। कुत्ते ने हिम्मत नहीं हारी। वह सांप के सामने कूद पड़ा और उससे लड़ने लगा। दोनों में भयंकर संघर्ष